देर रात तक लाइट जलती है, आंखों में थोड़े सपने हैं, हाथों में चिमटी और शोल्डर ये औजार ही अब अपने हैं। माइक्रोस्कोप के नीचे देखो एक नई दुनिया बसानी है, बंद पड़े उस मदरबोर्ड में फिर से जान लानी है। मैं हूँ सर्किट का रखवाला, सिलिकॉन का सुल्तान हूँ, हर बिगड़े हुए मोबाइल का मैं ही तो समाधान हूँ। त्याग को अपने सोने में मैं बदल के ही दिखाऊंगा, अपनी कड़ी मेहनत की कहानी पूरी दुनिया को सुनाऊंगा।